गाइस आप आ चुके हैं एडी ट्यूटोरियल्स पे। तो कैसे आपको मालूम है कि 6th स्टैंडर्ड का क्वेश्चन चेंज हो गया महाराष्ट्र बोर्ड के हिसाब से। तो आज देखते हैं कि फर्स्ट पॉइंट क्या है। आओ। द स्कूल बैंक रिंग अगेन, a new school year and a brand new start, a year in which we all take a part. So buckle up and off we will go. There are so many things we want to know. Now that we are in grade 6, new thing will be added to the learning mix. Difficult calculation form of writing. Each term will be so exciting. I think as a classroom can, our motto should be yes we can. So let's begin. Comments get lucky. Just remember there should be no slacky. The poet name Anonymous. तो इसका मीनिंग है फर्स्ट, a new school year and a brand new start, a year in which we all take a part. तो बेसिकली इसमें बोला है अ न्यू स्कूल ईयर, मतलब एक नया स्कूल ईयर एंड अ ब्रांड न्यू स्टार्ट, एक अच्छी शुरुआत. अ ईयर इन विच वी ऑल टेक अ पार्ट, एक ईयर है जो हम सब ने पार्ट लिया 6th स्टैंडर्ड में ना. तो इसमें सो बकल अप एंड ऑफ वी विल go. There are so many things we want to know. Buckle up means to ready. तो to ready and we will go, हम किधर जाएंगे. और इधर लिखा है कि there are so many things we want to know. तो ग्रेड 6 में हमको कुछ तो सीखना है, इधर लिखा है. Now that we are in grade 6, new thing will be added to the learning mix. तो ये इधर क्या लिखा है कि नाउ दैट वी आर इन ग्रेड 6, डिफ़िकल्ट कैलकुलेशन फॉर्म ऑफ राइटिंग ईच टर्म विल बी सो एक्साइटिंग. इसका मतलब कि डिफ़िकल्ट कैलकुलेशन मैथ्स में आएगा. डिफ़िकल्ट कैलकुलेशन फॉर्म ऑफ राइटिंग, अलग अलग राइटिंग में लिखना है. ईच टर्म विल बी सो एक्साइटिंग, हर एक टर्म बहुत ही एक्साइटिंग होगा, पोएम में बोला है. आई थिंक दैट एज अ क्लासरूम कैन आवर मोटो शुड बी यस वी कैन. उसने सोचा कि ये क्लासरूम एक परिवार है. आवर मोटो शुड बी यस वी कैन, इस हमारा स्लोगन, मोटो मीन्स स्लोगन, कि यस वी कैन. सो लेट्स बिगिन. कॉमेंट्स एंड क्लैकिंग. जस्ट रिमेंबर देयर शुड बी नो स्लैकिंग. थैंक यू.